झिंका चिका झिंका चिका झिंका चिका झिकंका। मतलब वो अलग ही लेवल का बंदा था। पे क्या हो रहा है भाई? यहाँ पे क्या हो रहा है भाई? ऐसा मत करो मेरी जान, लाइफ में कुछ अच्छा करो यार। मगर लाडले गो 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 गो। मतलब वो अलग ही लेवल का बंदा था।